अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, आप सब कैसे हैं। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो यार आज की वीडियो में हमारे पास तकरीबन 5 एक चीज़ें हैं। सबसे पहले उनके बारे में बात करेंगे, उसके बाद हम उनकी प्राइस बता दूंगा, मैं आपको प्राइस बता दूंगा, फिर आगे फर्दर हम डिटेल में बात करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोग चैनल पे नहीं हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब करो, साथ में बेल आइकन पे क्लिक करो ताकि आप लोगों को लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन फ़ौरन मिलता रहे। यहाँ पे हम बहुत सारी सेकंड हैंड इलेक्ट्रॉनिक्स की वीडियोस अपलोड करते रहते हैं। अगर आप लोगों ने भाई का ट्रैवल एंड फूड व्लॉग वाला चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करो, यहाँ पे मेंशन कर रहा हूँ। तो वीडियो को शुरू करते हैं। आज की वीडियो में हमारे पास एक एलजी की ऑटोमेटिक मशीन है, एक डॉलेंस की फ्रिज है, एक कुकिंग रेंज है 3 बर्नर के साथ, और 2 हमारे पास लैपटॉप है। ठीक है, 2 अदद हमारे पास लैपटॉप हैं, एक कुकिंग रेंज है, एक फ्रिज है और एक एलजी की ऑटोमेटिक मशीन है। सबसे पहले हम एलजी की ऑटोमेटिक मशीन के बारे में ही बात करेंगे। ओवरऑल कंडीशन की अगर बॉडी कंडीशन की बात की जाए तो 7/10 कंडीशन है, रनिंग में मशीन है, ओके मशीन है। प्रॉब्लम बता रहे हैं किसी किस्म का कोई नहीं है, ऐसा लगता नहीं है। जो कि प्राइस रेंज है वो सिर्फ 13,000 रुपये है। 13,000 रुपये में ये एलजी की मशीन सेल कर है। 2010 मॉडल है। ओह भाई 2010 मॉडल है, तकरीबन 11 साल हो गए हैं इस वॉशिंग मशीन को और अभी भी रनिंग में है। इसका बचा पता नहीं क्या होगा, मुझे ये नहीं पता। बहरहाल 10 साल 2010 का मॉडल है ये वॉशिंग मशीन का। एलजी की 13,000 रुपये में सेल कर रहा है। अगर तो ये रनिंग में है, इसको एक दफ़ा भी सही नहीं करवाया गया तो ये तो फिर भाई आप भी परचेज़ कर लोगे तो निकालेगी टाइम। अगर तो इसमें कोई प्रॉब्लम आ गया तब वो सेल कर रहे हैं, ओ भाई फिर परचेज़ ना करना, बहुत ज़्यादा यूज़ किया गया इसको। ये 11 साल इसको यूज़ किया गया। 13,000 रुपया मांग रहे हैं, लाहौर में मौजूद है। अगर फिर भी किसी के समझ में आ रहा है, वो कहता है कि जाके देख लेंगे, कोई हर्ज नहीं है, चीज़ अच्छी लग रही है, परचेज़ कर लें तो कोई प्रॉब्लम ना नज़र आए तो अच्छी एक प्राइस में मिल सकती है हमें। दूसरे नंबर पे है हमारे पास जनाब जी डॉलेंस की फ्रिज, जो कि एक तरफ से डैमेज है, थोड़ी सी डैमेज है। आपको यहाँ पे बिल्कुल क्लियर तस्वीर नज़र आ रही होगी, जूम करके उन्होंने ऐड किया। जंगाल लगा हुआ है जो कि आपके दरवाजे के कॉर्नर पे ऊपर साइड पे दोनों को पकड़ा हुआ है उसने। अगर कोई इसका हल है तो वो आप लोग सर्च कर लो, यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, या किसी जो कि वॉशिंग मशीन या फ्रिज वगैरह ठीक करने वाले होते हैं उनसे पूछ लेना, अगर इसका कोई हल है तो निकाल सकते हो। इफ़ जो डॉलेंस की वॉशिंग है फ्रिज बिल्कुल ओके है, प्रॉब्लम किसी का कोई नहीं है। प्राइस रेंज नॉर्मल थी जिस वजह से मैंने इसको अपनी वीडियो में ऐड किया। 10-1 हज़ार रुपये इसने मांगा हुआ है इसका। ठीक है, 10,000 रुपये में सेल कर रहा है। ओके मशीन है, ओके फ्रिज है, पता नहीं क्यों मशीन मुंह पे आ रहा है बार बार। ओके फ्रिज है, 10,000 रुपये में सेल कर रहा है। आप लोग बात कर सकते हो। इस टाइम ये भी कराची में मौजूद है, ये कराची वाले परचेज़ कर सकते हैं। देन कुकिंग रेंज आ जाता है हमारे पास देखने में। 3 बर्नर के साथ आपको कुकिंग रेंज मिल जाता है, अच्छी कंडीशन है। कुकिंग रेंज की इतनी बुरी कंडीशन नहीं है। 3 बर्नर, फिर बता रहा हूँ, 3 बर्नर वाले परचेज़ कर सकते हैं इसको, जिसको 3 बर्नर चाहिए। कंडीशन ओवरऑल बॉडी की देख लो, 8/10 है और बर्नर भी चलते हैं। कोई मतलब कि इतना लंबा चौड़ा खाता तो है नहीं, इसका जाके चेक करना है बर्नर चलते हैं नहीं चलते, बटन कोई ख़राब है नहीं ख़राब, ये तो आप खुद भी कर सकते हो। तो जाके देख लेना। 6,000 रुपया इसने इस कुकिंग रेंज का मांगा हुआ है। 6,000 रुपये में सेल कर रहा है। ये इस टाइम कराची में मौजूद है तो कराची वाले परचेज़ कर सकते हैं। देन फिर हम बात करेंगे लैपटॉप की, जो कि आपको डेल में देखने को मिल जाता है और काफ़ी अच्छी खासी मतलब कि प्राइस में प्राइस कह रहा हूँ, काफ़ी अच्छी खासी चीज़ों में आपको देखने को मिल जाता है। इसका जो कमेंट्स था वो पिछले काफ़ी दिनों से आ रहा था, मैंने एक दफ़ा पढ़ा फिर मेरे जहन से निकल गया, दोबारा मुझे कमेंट्स आया तो फिर कल मैंने पढ़ा तो मेरे जहन में दोबारा मैंने कहा यार जी, पर उन्होंने एक थोड़ी सी यहाँ पे मिस्टेक उनसे हुई, उन्होंने सिटी नहीं मेंशन की। तो पर मैंने आइडिया से ही अपना मतलब कि एक रावलपिंडी में देखा लैपटॉप और दूसरा मैंने देखा जनाब लाहौर में। 2 जगह पे मैंने लैपटॉप देख लिया। पहले हम एक की बात कर लेते हैं जो कि आपको डेल में मिल जाता है। ठीक है, इसमें चीज़ें आप लोगों नीट एंड क्लीन कंडीशन है। ठीक है, सेकंड जनरेशन है, 4GB है, 4GB रैम है, DDR3 है और 250 GB जो हार्ड है। ठीक है, उसके बाद 1.7 GB का ग्राफिक कार्ड है, वेब कैमरा है। ठीक है, गुड रिज़ल्ट है, साथ में मेमोरी कार्ड है, पोर्ट है, DSL पोर्ट है। ठीक है, वो 3-4 जो USB 3 पोर्ट्स हैं, तो जो कि बैटरी टाइमिंग है वो 3 घंटे प्लस है।
ये मज़े की चीज़ है इसमें भाई, 3 घंटे प्लस है बैटरी टाइमिंग। ओरिजिनल डेल 90 वाट का अडोप्टर, मतलब कि चार्जर आपको मिल जाता है ओरिजिनल डेल का 90 वाट का इसके साथ। तो काफ़ी अच्छी एसेसरी के साथ ये आपको डेल का लैपटॉप देखने को मिल जाता है। पर ये इस टाइम रावलपिंडी में मौजूद है, रावलपिंडी वाले परचेज़ कर सकते हैं। अगर इसकी प्राइस रेंज की बात की जाए तो 15-1000 रुपये इसने मांगा हुआ है, 2 डे का ऐड है। तो रावलपिंडी और इस्लामाबाद वाले परचेज़ कर सकते हैं। देन दूसरे नंबर पे चले जाएं अपने लैपटॉप पे। फिर आखिरी लैपटॉप की बात कर लें भैया, न्यू वन कंडीशन 10/9 4GB रैम है, हार्ड 160 है, ठीक है। वर्किंग सर्टिफिकेट ऑफिस वर्क के लिए वो यूज़ कर रहे थे भाई। बैटरी टाइमिंग इसकी सिर्फ 1 आवर प्लस है, मतलब कि 1 घंटा, सवा घंटा, 1.5 घंटा कहीं भी बंद हो सकता है आपका लैपटॉप। ये भी डेल का आपको देखने को मिल सकता है ब्लू कलर में। और कंडीशन वाइज, बॉडी कंडीशन वाइज ये अच्छा लग रहा है, मतलब कि उन्होंने वर्किंग जो की है इस पर ऑफिस वर्क के लिए वो यूज़ इसको करते हैं। बाकी आप लोग देख लेना, लाहौर वाले इसको परचेज़ कर सकते हैं। अगर मैं इसकी प्राइस रेंज की बात करूँ तो 18,500 रुपये इसने मांगा हुआ है। इसने उससे ज़्यादा पैसे मांगे हुए हैं, पर उसकी जो हार्ड थी वो 250 थी। और ये वो सेकंड जनरेशन था, ये मुझे जनरेशन इसने लिखा नहीं हुआ, पर नंबर वगैरह मेरे पास आ गया हुआ है, नंबर मैंने मंगवा लिया था। अगर आपको समझ में आता है तो आप लोग मेरे साथ रब्ता करना, मैं आप लोगों को इसका नंबर दे दूँगा। तो आज की वीडियो में ये चीज़ें थी। वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ वीडियो को ज़रूर लाइक करके शेयर कीजिएगा। लाजमी कमेंट सेक्शन में बताइएगा, कोई भी चीज़ चाहिए कमेंट करें, प्राइस लिखें, सिटी लिखें, ताकि मैं आप लोगों को चीज़ ढूंढ के मैं दे दिया करूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखो, मुझे लाजमी दुआओं में याद रखो। खुदा हाफिज़।